अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू ज़ायका रेसिपी। आज बहुत ही मज़ेदार और बहुत ही टेस्टी से बनाएंगे छोले को सालन, जो कि बहुत ही यमी सा बनता है और खाने में बहुत ही टेस्टी और डिलीशियस होता है और उतना हेल्दी होता है। यहाँ पर मैं बनाने लगी थी अचारी छोले, जो कि बहुत ही टेस्टी और यमी से बनेंगे। आप एक बार मेरे तरीके से जब छोले बनाएंगे तो यकीन करें उंगलियाँ चाट जाएंगे और मेहमान तो मेहमान, आपके घर वाले आपके फ़ैन हो जाएंगे। रेसिपी स्टार्ट करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। यहाँ पे मैंने हरी मिर्ची, अदरक, लहसुन ले लिया था, टमाटर लूँगी, साथ ही प्याज लूँगी और खड़े मसाले लूँगी। साबुत धनिया, साबुत मिर्चें, सौंफ और काली मिर्च ली थी मैंने, और यहाँ पे 2 मीडियम साइज़ के प्याज है। अब इन सब खड़े मसालों को मैं ड्राई रोस्ट करूँगी और मोटा मोटा सा पीस लूँगी। यहाँ पे मैंने पीस लिया था और साथ ही मैंने हरी मिर्चों को भी अदरक लहसुन के साथ पीस लिया है और प्याज को भी मैंने बारीक सा पीस लिया है। ये सब चीज़ें आप पीस लीजिएगा। इसके बाद ही हमारी ग्रेवी तैयार होगी और टमाटरों को भी आपने पीस लेना है। अब ये सालन आपका बहुत ही जल्दी और क्विक से बन जाएगा और बहुत ही ज़्यादा टाइम नहीं लेगा और टेस्टी इतना होगा कि आप उंगलियां चाट जाएंगे। यहाँ पर मैंने तकरीबन हाफ़ प्याली ऑयल लिया था। ऑयल गर्म हो जाए तो उसके अंदर डालें ज़ीरा, दालचीनी का छोटा सा टुकड़ा और साथ ही मैंने डाला है कलौंजी, तकरीबन थोड़ी सी 2-3 चुटकी डाल दीजिएगा, क्योंकि हम अचारी छोले बना रहे हैं। जब मसालों में अच्छी सी खुशबू आ जाए तो आपने डाल देना है प्याज, जो कि हमने पीस के रखा हुआ था, इसमें शामिल करें और प्याज को यहाँ पे आपने सॉफ्ट करना है और हल्का सा गुलाबी कलर करना है। प्याज आपकी हल्की सी गुलाबी हो जाए तो अदरक, लहसुन और हरी मिर्चों का जो पेस्ट किया था वो शामिल कर दीजिए और उसके बाद आपने इसको भूनना है 30 सेकंड, ज़्यादा नहीं भुनाई करनी है। हरी मिर्चें जब प्याज के साथ बहुत ही अच्छे से भुन जाएँ, इसके बाद डालिएगा आप साबुत मसाले जो हमने ड्राई रोस्ट करके पीसे थे वो शामिल करें और साथ ही हम डालेंगे इसके अंदर नमक और हल्दी। अब यहाँ पर हमने सारे मसाले स्मैश कर दिए थे। अभी हमने इसमें पानी नहीं डालना है और मसालों को 1 से 2 सेकंड आपने इसी तरीके से सौटे करना है, ताकि मसाले अपना जो फ्लेवर है वो रिलीज़ कर दें प्याज के अंदर, मसाले के अंदर। इसके बाद आपने इसके अंदर डालना है टमाटर। तो यहाँ पे हमने जो टमाटर पेस्ट किए थे वो इसमें शामिल कर देंगे। टमाटर डालने के बाद आपने बहुत ही अच्छे से इसकी भुनाई करनी है। तकरीबन आपने इसकी भुनाई करनी है 1 मिनट से 1.5 मिनट तक, ताकि जो टमाटर का पानी है वो ड्राई हो जाए और ऑयल आपको नज़र आने लग जाए। मसाला अच्छे से भुनता हुआ आपको नज़र आना चाहिए। इसके बाद हम इसके अंदर डालेंगे दही। तो यहाँ पे मैं 3 से 4 टेबल स्पून के बराबर दही इसमें ऐड करूँगी। बस ख्याल रहे कि दही बहुत ज़्यादा खट्टा नहीं होना चाहिए, बिल्कुल नॉर्मल दही डालेंगे तो इसका फ्लेवर बहुत अच्छा हो जाएगा। यहाँ पे मैं आपको छोले दिखा दूँ, जो कि मैंने बहुत ही अच्छे से उबाल लिए थे भिगोने के बाद। तो कुछ इस तरीके से इतने अच्छे से सॉफ्ट होने चाहिए जब आप इसका सालन बनाएं। तो यहाँ पे छोले उबल चुके हैं और मसाला भी हमारा बहुत ही अच्छा सा भुन चुका है। अब आप देख लीजिए मसाला दानेदार हो चुका है, ऑयल आपका बहुत अच्छे से ऊपर आ चुका है। तो बस इस टाइम पे आपने इसके अंदर छोलों को शामिल कर देना है। अगर आपके पास छोलों का पानी थोड़ा सा बचा हुआ हो तो वो भी डाल दीजिएगा, लेकिन मैंने छोले इतने अच्छे से बॉयल किए थे कि छोलों का पानी भी छोलों के साथ ही ड्राई हो गया था। तो ये भी छोले बहुत ही फ्लेवरफुल और टेस्टी बनते हैं। इसके बाद आपने डालने हैं 3 से 4 हरी मिर्चें। हरी मिर्चों को कट लगा के शामिल कीजिएगा, क्योंकि छोले हमारे ऑलमोस्ट डन है। अब हमने इसके अंदर गर्म पानी ऐड करना है। ठंडा पानी बिल्कुल ना डालें, क्योंकि अगर आप ठंडा पानी डालेंगे तो फ्लेवर आपका ख़राब हो जाएगा। तो यहाँ पे मैंने 1 से 1.5 गिलास इसमें गर्म पानी डाला है, क्योंकि मुझे थोड़ी सी ग्रेवी चाहिए। अगर आप ग्रेवी पसंद नहीं करते तो आप इसकी पानी की क्वान्टिटी को कम रख सकते हैं। कवर करेंगे और 15 मिनट ज़रूर पकाइए, ताकि मसाला और छोले अच्छे से कंबाइन हो जाए और छोलों के अंदर भी मसाले का सारा फ्लेवर डेवलप हो जाए। तो बस 15 मिनट के बाद आप देख सकते हैं कुछ इस तरीके से हमारे छोले दिख रहे थे, जो कि बहुत ही डिलीशियस और बहुत ही मज़ेदार लग रहे थे। छोले मैंने बहुत ही अच्छे से बॉयल किए थे, तो आप चम्मच चलाते हुए इसको थोड़ा सा मैश भी कर सकते हैं। आपका ग्रेवी बहुत ही डिलीशियस और मज़ेदार हो जाएगी। इसके बाद आप चेक कीजिए, मैंने इसके अंदर बहुत सारा हरा धनिया डाला है। आप इस टाइम पे गरम मसाला पाउडर पसंद करते हैं तो डाल लीजिएगा। मुझे लगा कि मैंने बहुत अच्छी सी मिर्चें इसमें ऐड कर दी थी, तो गरम मसाला स्किप कर दिया। छोले बहुत ही टेस्टी और बहुत ही डिलीशियस और बहुत ही मज़ेदार बने थे। आपको मैं सारी रेसिपी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिख दूँगी, आप चेक कर लीजिएगा। जायका इतना मज़ेदार कि लाहौरी छोलों को पीछे छोड़ दे। बहुत ही टेस्टी यम्मी से छोलों की रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर लें, लाइक और शेयर भी किया करें और एक प्यारा सा कमेंट्स करना बिल्कुल ना भूला करें। मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में। इजाज़त चाहूँगी, अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, मुझे दुआओं में याद रखिएगा। इजाज़त चाहूँगी, अल्लाह हाफ़िज़।